अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी बीफ़ पराठा रोल और चिकन पराठा रोल की रेसिपी। ये मैंने बीफ़ ले लिया था, तकरीबन 1 kg था। इसको इसका जो है ना गोश्त के अंदर ब्लड, उसको अच्छे से वॉश करके किसी टोकरी में डाल के रख देना ताकि स्टेन हो जाए। और इसको घी में डाल के अच्छे से भूनना है तकरीबन 5 से 10 मिनट। उसके बाद अदरक लहसुन डाल के अच्छे से भूनना है। फिर टमाटर और प्याज डाल के इसको अच्छे से भूनना है तकरीबन 8 से 10 मिनट तक इसकी बुनाई करनी है ताकि इसके अंदर से स्मेल चली जाए। इसके अंदर बड़ी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा और ये सब चीज़ें डालनी है। और इसके अंदर जाएंगे स्पाइसेस, नमक, काली मिर्च और सुरख मिर्च, खुश्क धनिया, पिसा हुआ ज़ीरा और दड़ा मिर्च और चना साठ थोड़ा सा डाल के, मसाले वगैरह डाल के इसको थोड़ी देर इसकी बुनाई करेंगे ताकि इसके अंदर जो स्मेल है वो चली जाए और जो कीमा है वो अच्छे से भुन जाए। और इसके अंदर तकरीबन 1 से 1.5 गिलास मैंने पानी का शामिल किया है। इसको प्रेशर लगा दिया मैंने 10 मिनट के लिए, क्योंकि पहले भी इसकी काफ़ी बुनाई हुई है और 10 मिनट इसको प्रेशर लग जाएगा ना तो ये अच्छे से फिर हो जाएगा। उसके बाद ये चिकन ले लेंगे हम, तकरीबन ये हाफ़ kg चिकन है और इसको छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। इसके अंदर प्याज, अदरक लहसुन, टमाटर और जो स्पाइसेस दूसरे कीमे में लगाए थे ना वही इसके अंदर डाल के इसको मैरिनेट करके रख दूँगी। साथ मैं बच्चों के लिए चिप्स बना रही थी, दोपहर का टाइम था तो वो कह रहे थे कि भूख लगी है। मैंने कहा चलो आप लोगों को ना साथ फ्राइज़ बना देती हूँ। और इधर ये देखें, खोलने के बाद ये इसकी शक्ल आई है। इसके अंदर हम डालेंगे विनीगर, तकरीबन 3 से 4 चम्मच डाल के इसको दोबारा भुनेंगे, क्योंकि घी ऑलरेडी डाला हुआ है। और इसकी बुनाई करने के बाद ये देखें अब माशाल्लाह से फुल ये तैयार है। इसको हम यूज़ कर सकते हैं, पराठा के अंदर लगा सकते हैं। लेकिन हम लोगों ने रात को बनाने थे तो कीमा वगैरह दोपहर को रेडी करके रख लिया था ताकि रात को मुश्किल ना हो। इधर जो थी शिमला मिर्च और बंद गोभी, उसको भी कट कर लिया था और आटा मैंने गूँथ लिया था। मैदा जो होता है वो मैंने टाइम से गूँथ के रख लिया था। और इसके पेड़े बना के भी इनको छोड़ देंगे हम 5-10 मिनट के लिए। फिर अच्छे से ये जो पराठे होते हैं वो बेल हो जाते हैं। और साथ सॉस तैयार कर ली थी, मायोनीज़ और केचप, उसमें थोड़ी सी चिली सॉस डाल के और थोड़ी सी पिज़्ज़ा सॉस डाल के हम इसको तैयार कर लेंगे। ये देखिए चिकन का जो था ना वो भी अच्छे से बन गया था, कीमा टाइप ही वो भी बन गया था। इधर जो पेड़े बना के रखे थे पराठे को बेली जाएंगे और ऊपर डाली जाएंगे। जो आटा मैंने गूंदा था उसके अंदर मैंने थोड़ा सा नमक डाल के, घी 3-4 चम्मच डाले थे और नीम गर्म पानी के साथ गूंद के ना उसको रख लिया था। ये देखें इस तरह से पराठे छोटे छोटे पेड़े बना के ना, जिस तरह हम रोटी बनाते हैं वो ज़रा बड़े साइज़ का पेड़ा होता है। और जो ये हम चिकन पराठा बनाएंगे या बीफ़ पराठा जो भी बनाएंगे ना, इसका जो पेड़ा लेंगे ना वो थोड़ा सा साइज़ में छोटा लेंगे। और दोनों साइड पे घी लगाना चाहें तो दोनों साइड पे लगा सकते हैं। मैंने तो एक साइड पे ही घी लगाया था, फिर ज़्यादा हैवी हो जाता है। इस तरह से घी लगाने के बाद इसको ज़्यादा ब्लैक नहीं करना, बस थोड़ा थोड़ा इसको रेड करना है पराठे को ना। तो जो सॉस तैयार की थी ना, इसके अंदर पहले सॉस लगा लेंगे। सारे पराठे में लगा सकते हैं, सेंटर में लगा सकते हैं, क्योंकि रोल करके खाना होता है, उसका टेस्ट तो आ ही जाना है। सेंटर सेंटर में लगाया था और उसके बाद कीमा इसके अंदर लगाया था। जो बीफ का था पहले वो बनाए थे मैंने, फिर चिकन के, क्योंकि हमारे घर में कुछ है, मेरे हस्बैंड नहीं खाते और मेरे बहनोई नहीं खाते, ये लोग नहीं खाते ना बीफ। उसके अंदर अब सब्जियां लगाएंगे, बंद गोभी, शिमला मिर्च और खीरे अवेलेबल नहीं थे, पास थे नहीं। टमाटर और खीरा भी लगा सकते हैं। टमाटर मैं इसलिए नहीं लगाती, वो ज़्यादा ही सॉफ्ट हो जाता है जब खाते हैं ना, तो वो गरम जब लगता है ना कीमा वगैरह साथ, तो टमाटर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होकर वो पानी छोड़ देता है, इसलिए फिर टमाटर मैंने यूज़ नहीं किया और खीरा था नहीं। इस तरह से ये हमारे बीफ पराठा रोल तैयार हो गए हैं, बड़े मज़े के बने थे। और चिकन पराठा रोल भी इसी तरह से बनाए थे, उसकी मैंने वीडियो नहीं बनाई। और नेक्स्ट ये मैं बना रही थी आज चिकन का पुलाव। तो चिकन का पुलाव मैंने फिर बना के दूसरी साइड पे कढ़ाई बनानी थी, वो लेके जानी थी कहीं। तो इस साइड पे हम लोगों ने सोचा आज सालन नहीं बनाते, चिकन का पुलाव बना लेते हैं। तो साथ ही चिकन को मैंने ना बॉयल कर लिया, पानी डाल के, नमक डाल के। जब हाफ़ ये कुक हो गया तो मैंने उतार लिया और चावल भिगो के रख दिए थे। साथ ही प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट और टमाटर वगैरह कट करके, पुदीना भी मैंने कहा धनिया के जो बनाना है ना दही, उसके लिए वो भी रेडी करके रख लिया था वॉश करके। इधर चावल वगैरह सारा मसाला भून के अंदर डाल दिए थे और पक रहा था। मैंने कहा उसके बाद ना ये दम पे लगा दूँगी। और ये हमारे चावल रेडी हो गए थे और हम लोग खाने के लिए बैठ गए थे। रात को मैंने बनाया था पुलाव, क्योंकि रोज़ समझ नहीं आती बंदा क्या
सालन बनाए, और क्योंकि सब्ज़ियाँ वगैरह जो है इतने शौक़ से ये खाते नहीं हैं, और वो बना लो तो वैसे पड़ी रहती हैं, थोड़ा बहुत खाते हैं। और फिर मैंने आज कपड़े प्रेस करने थे बच्चों के, धो धो के रखे हुए थे। जब ट्यूशन जाते हैं काफ़ी मुश्किल पेश आती, तो पहले मैंने हरम के सारे कपड़े प्रेस किए, ये जो कैजुअल पहनने के लिए हैं वो हैं, और जो न्यू होते हैं वो तो मैं इनके ना कबर्ड्स में रख देती हूँ, क्योंकि रोज़ ट्यूशन जाना होता है इन लोगों ने। तो फिर रूटीन से जो रोज़ पहनते हैं वो अलग रखती हूँ, जो न्यू होते हैं वो अलग रखती हूँ। इधर मैंने शामियाँ बनाने के लिए मटीरियल तैयार किया था, मैंने वो चूल्हे पर चढ़ा दिया प्रेस बंद करके, और मैंने कहा उतनी देर में ये काम तमाम हो जाए।